भारी है भाई। सो गाइज, अब हम लोग आ गए हैं यहाँ पर। ये जो योशिमुरा है इसका साउंड टेस्टिंग के लिए। तो अभी कोई है नहीं, ज़्यादा कोई लोग हैं नहीं, आज 2 बाइक्स है। एंड यहाँ आपको क्रूज़र देखने को मिलेगी, रॉयल एनफील्ड क्लासिक्स 350। एंड ये हमारी अपाचे RR 310। एंड जो क्लासिक है वो ये हायरिंग की है। सो ये आज मेरे साथ आया है एंड इसको भी राइडिंग का बहुत शौक है। तो ये जो है एग्जॉस्ट योशिमुरा की है। एंड अगर देखो तो यहाँ पर मैंने जो है ये स्प्रिंग्स है, ये कुछ ऐसा लगाया है क्योंकि ये वाला जो स्लिप ऑन है ये वापस को आ जा रहा था, पीछे रह रहा नहीं था। एंड बहुत ही मतलब गैप है इसके और इसके बीच में। सो ये वापस मतलब पूरा सट जा रहा है, तो मैंने कहीं गिरे ना, इसीलिए मैंने यहाँ पर लगा दिया थोड़ा सा जुगाड़ करके। एंड बहुत ही अच्छा चल रही है। एंड सो अभी करते हैं एक फ्लाई बाय, देते हैं आप लोगों को पता चले कि कैसा है ये बाइक का साउंड योशिमुरा। एंड अगर टेल टाइडी का वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पर लिंक आ रहा होगा। बहुत ही खूबसूरत लग रही है टेल टाइडी। मैं ऐसे ही टेल टाइडी का पीछे पड़ा हुआ था, बस मेरे को मिल रहा नहीं था। सो मैंने 2 एक्स्ट्रा भी मंगा लिया था। सो वो वाला वीडियो देख लेना, उसके ऊपर सारा डिटेल्स बताया हूँ। सो करते हैं बाइक को स्टार्ट एंड फिर मिलते हैं आपको फ्लाई बाय के साथ। कर दे वीडियो स्टार्ट कर दे। तो मैंने हायरिन को बता दिया है कि उसको कहाँ रहना है एंड उसको सारा चीज़ समझा दिया। तो चलो राइड करते हैं। सो अभी सनसेट होने को आ रही है एंड नाउ इज़ द बाइक विथ योशिमुरा एग्जॉस्ट। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आए रहेगी एंड
स्पेशली इसका साउंड। एंड अगर पर्सनली मेरा ओपिनियन की बात करूँ तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगा इसका साउंड, सिंगल सिलेंडर होने के बावजूद भी। एंड लाउड तो बहुत ज़्यादा है गाइस, बहुत ज़्यादा लाउड है। एंड थैंक्स टू हैरिन जिसने मेरा वीडियो अच्छा से बनाया, इंस्टाग्राम के लिए भी वीडियो बनाया एंड यूट्यूब के लिए मेरे लिए वीडियो बनाया। सो वेरी थैंक यू, वेरी वेरी मच थैंक यू हैरिन। एंड आई होप इसका फ्लाई बाय आपको पसंद आया रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।